बना रही हूँ हरे मटर का कटलेट। ये मैंने हरा मटर लिया है और इसमें डाले हैं गाजर, ये थोड़ी सी गाजर मैंने डाली है, और चाहिए तो और भी कुछ प्याज है डाल सकते हैं, कांदा। ये मैंने घिसा हुआ आलू लिया है। हरे मटर को उबाल के मैंने उसमें मसाला डाल के पहले से पीस लिया था। उसके बाद में ये गाजर डाली है और ये आलू है। थोड़ी काली मिर्च डाल रहे हैं हम, इसमें 1 चमची काली मिर्च जाएगा। ये आमचूर वो चाट मसाला है 1 चमची। ये नमक है। इसमें थोड़ा 2 चमची कॉर्नफ्लोर डाल रहे हैं हम, और 1 नींबू डालेंगे इसमें, तो खट्टा मीठा चटपटा स्वाद लगेगा। इसमें खाने में बहुत टेस्टी लगेगा। हरा भरा कबाब जैसे बनेगा। नींबू डालने से स्वाद बढ़ जाता है, इसलिए मैंने 1 नींबू डाला है इसमें। और सब मिक्स कर लेंगे हाथों से, और थोड़ा धनिया भी हरा डालेंगे और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी मटर का सीजन है, इसलिए मैंने मटर का ये कबाब बनाया है। इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं आप काट के, पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं। मैंने ज़्यादा सब्जी नहीं डाली है। मुझे थोड़ा सा गीला लग रहा है, इसलिए मैं 1 चमची थोड़ा और डालेंगे कॉर्नफ्लोर। और हाथों से इसका एक गोल पेड़ा बनाएंगे और उसका शेप देंगे हम कटलेट का। आप गोल चाहे तो गोल बना सकते हैं, कटर से भी बना सकते हैं, जैसा आप चाहें वैसा आप उसका शेप दे सकते हैं। मैंने थोड़ा लंबा सा शेप दिया है। गोल है, हल्का सा लंबा है। कटर से बनाएंगे तो और अच्छा शेप आएगा। इसी तरह से सारे बना के हम रख लेंगे। ये कॉर्नफ्लोर ले रहे हैं हम, इसमें पानी डाल के इसका थोड़ा गाढ़ा घोल बनाएंगे। ये देखें थोड़ा गाढ़ा है, थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा है नहीं, पतला है। अब डालेंगे हम फ्राई पैन में तेल, फ्राई करेंगे।
सेलो फ्राई करेंगे। इसमें ये कॉर्नफ्लोर में हम डिप करेंगे। उसके बाद हम ये ब्रेड क्रम्स लगाएंगे। इसी तरह से सारे हम डिप डालेंगे लगा के। पहले कॉर्नफ्लोर में लगाएंगे, फिर हम ब्रेड क्रम्ब लगाएंगे उस पर। इसी तरह से सारे हम बनाएंगे। ये हमने गैस की आज स्लो ही रखी है, इसको स्लो फ्लेम पे ही पकाएंगे। अभी ठंडी का सीज़न है, ये सब खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए मेरे सारे बना लिए हैं मैंने, एक एक करके। इनको धीमी आंच पे पकाएंगे हम। मेरे सारे बन गए हैं, ये आखिरी है। आप भी बनाइए इस तरह, बहुत अच्छे लगेंगे। चाय के साथ खाइए या सुबह के नाश्ते में या शाम की चाय के साथ खाइए, बहुत ही अच्छे लगेंगे ये खाने में, बहुत टेस्टी बनेंगे। अभी ये हुए नहीं हैं, हल्के से हो गए। देखिए नीचे से लाल कलर हो गया है इनका। देखिए धीमी आंच पे हमने पकाने से एकदम लाल लाल हुए हैं और ये मेरे बनके तैयार हैं। आपको अच्छा लगे तो आप भी बनाइए, कमेंट करके बताइए कैसे लगे आपको। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के बाय बाय।